हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू मैग्नेटेक यूट्यूब चैनल। फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम देखेंगे क्यूपोला फर्नेस के बारे में। जी हाँ, क्यूपोला फर्नेस के बारे में। लास्ट टाइम हमने क्रूसिबल फर्नेस की बात की थी। उसमें दो टाइप थे। एक तो था कॉक फायर्ड फर्नेस, जिसको हम बोल सकते हैं पीट फर्नेस, और दूसरा था ऑयल एंड गैस फायर्ड फर्नेस। तो ये दोनों के बारे में हमने पिछले वीडियो में बात किया था। आज हम बात करेंगे क्यूपोला फर्नेस के बारे में। तो फ्रेंड्स, जैसे आप यहाँ पे जो फिगर देख रहे हो, ये क्यूपोला फर्नेस की फिगर है, ठीक है। तो क्यूपोला फर्नेस बेसिकली सब जगह यूज होता है, और उसमें जो स्क्रैप मटेरियल है, देन ग्रे कास्ट आयरन है एंड नॉड्यूलर कास्ट आयरन है, या हम बोल सकते हैं कि कॉपर बेस अलॉय है। तो इसके लिए क्यूपोला यूज किया जाता है, ठीक है। दूसरी बात, आपको पता होगा कि क्रूसिबल फर्नेस जो है उसको हम बैच टाइप फर्नेस बोलते हैं। उसमें क्या होता है कि जो हमें लिक्विड मिलता है, जो मोल्टन मेटल मिलता है, उसका फ्लो कंटिन्यूस नहीं रहता। एक बार हमने मेटल डाल दिया, उसके बाद उसको यूज़ कर लिया, उसके बाद अगेन उसको मेटल डालने के बाद हम यूज़ कर सकते हैं। जबकि क्यूपोला फर्नेस जो है उसमें हम कंटिन्यूस उसको यूज़ कर सकते हैं, मतलब जो मेल्टिंग मेटल जो होगी वो कंटिन्यूस आती रहेगी, ठीक है। तो ये दोनों डिफरेंस है, जॉब क्रूसिबल फर्नेस एंड क्यूपोला फर्नेस में, ठीक है। अब यहाँ पे जैसे ये फिगर बताई गई है, तो यहाँ पे मैं आपको थोड़ा फिगर आपको इलेबोरेट कर देता हूँ कि फिगर क्या कहना चाहती है, ठीक है। तो आपको एग्जाम में पहले थोड़ा इंट्रोडक्शन लिखना होगा, जो अभी मैंने आपको बताया। फिर उसके बाद आपको फिगर अच्छी तरह से ड्रॉ करनी है, ठीक है। क्यूपोला फर्नेस आए मतलब फिगर आपको बहुत बढ़िया तरीके से ड्रॉ करनी है, ठीक है। फिगर में कुछ है नहीं, आपको दिख रहा है ऐसा। मैं आपको बता देता हूँ फिगर में है क्या। तो सबसे पहले ये जो पोर्शन है ब्लैंक आपको लग रहा है खाली, उसको हम बोलेंगे स्टैक, ओके। तो ये खाली पोर्शन है, उसको स्टैक बोलेंगे, क्योंकि ये हमें खाली रखना पड़ेगा, ओके। क्योंकि वहाँ पे गैस जो होगा वो उसको निकालने के लिए हमें ये जगह खाली रखनी पड़ेगी। उसके बाद यहाँ पे प्री हीटिंग जोन दिया है। प्री हीटिंग जोन का मतलब कि यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो पोर्शन है वो कॉक है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे ये जो आप देख सकते हो वो मेटल है। अगेन यहाँ पे कॉक, अगेन मेटल, कॉक मेटल, कॉक मेटल, कॉक करके पूरा यहाँ पे चार्ज किया है। इसको हम क्या बोलेंगे? चार्ज करना। ये जो फिल करना होता है ना, कॉक मेटल, कॉक मेटल, कॉक मेटल, तो ये जो पूरा भरा हुआ है क्यूपोला, वो हम बोलेंगे चार्ज करना, ठीक है। और चार्ज कहाँ से करते हैं? तो यहाँ से चार्जिंग डोर दिया है, तो यहाँ से हम चार्ज कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ से हम डाल सकते हैं, ये प्लेटफॉर्म दिया है, ठीक है। तो यहाँ पे लिखा है मेटल चार्जेस, ठीक है, और वी कैन से कॉक चार्जेस, मेटल एंड कॉक चार्ज, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हो ये मेल्टिंग जोन है या तो रिड्यूसिंग जोन है, ठीक है। तो यहाँ पे ये पोर्शन जो है वो मेल्टिंग जोन दिया गया है। क्यों मेल्टिंग जोन यहाँ पे दिया गया है? तो यहाँ से आप देख सकते हो कि यहाँ पे ये क्या है? ब्लास्ट पाइप, ठीक है। तो ब्लास्ट पाइप से हम क्या करते हैं? फोर्सफुली हम एयर को सप्लाई करते हैं, ठीक है। अब सप्लाई करने के लिए हम यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये जो फायर ब्रिक्स है, ये जो पोर्शन है वो फायर ब्रिक्स है, ठीक है। राउंड सर्कल में ये क्रॉस सेक्शन दिखाया है, तो यहाँ पे ये फायर ब्रिक्स लगी हुई रहती है। और जो आउटर साइड जो है वो 8 to 10 mm थिक जो बॉयलर की प्लेट आती है उसके जैसी हैवी प्लेट है यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे ये हैवी प्लेट है, उसके अंदर फायर ब्रिक्स एंड क्ले रखी जाती है, ठीक है, क्योंकि वो हाई हीट रेजिस्टेंस उसमें होता है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे जो मैं आपको बता रहा था कि ब्लास्ट पाइप के थ्रू हम क्या करते हैं, तो यहाँ से हम एयर को सप्लाई करते हैं। और एयर सप्लाई कैसे होती है? तो यहाँ पे 2 years करके है वर्ड, आप यहाँ पे देख सकते हो 2 years। तो 2 years जो है वो यहाँ पे, इसका मतलब कि कुछ नोजल जैसा रखा हुआ होता है, वो नोजल के थ्रू हम एयर को सप्लाई करते हैं। और एयर को सप्लाई करते हैं तो यहाँ पे ये जो है मेटल वो पिघलता जाता है, ठीक है। तो ये जैसे पिघलेगा, यहाँ से टैप होल के थ्रू यहाँ से निकल जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हो टेपर सैंड बॉटम। तो ये टेपर क्यों रखी है? क्योंकि यहाँ पे जैसे आएगा मेटल जो है मेल्ट होके आएगा, वो यहाँ पे इजीली निकल जाए, इसीलिए यहाँ पे टेपर सैंड रखी है, ठीक है, बॉटम। और ये जो लेग है वो कास्ट आयरन के बने हुए रहते हैं जनरली। ये जो 3 लेग हैं वो कास्ट आयरन के बने हुए रहते हैं, ठीक है। तो ये उसका बेसिक स्ट्रक्चर है, मोटा मोटा मैंने आपको बता दिया। ये रिफ्रैक्टरी लाइनिंग है, चार्जिंग डोर है, ओके। ऑलमोस्ट यहाँ पे जो है वो मैंने आपको बता दिया। अभी एक चीज़ बाकी है, स्लैग स्पाउट, ठीक है। तो यहाँ पे
ये जो चार्जिंग रहेगा फिर यहाँ पे स्लैग जो फ्लक्स के थ्रू स्लैग प्रोड्यूस करेंगे जिससे कि इम्प्योरिटी हम निकाल सके, ठीक है। तो इम्प्योरिटी जो है वो यहाँ से निकलेगी, ठीक है। जो इम्प्योरिटी होगी वो यहाँ से निकलेगा और जो मेटल जो मोल्टन मेटल होगा वो यहाँ से निकलेगा, ठीक है। ओके, तो आई होप कि आपको ये समझ में आया होगा, ठीक है। अभी कुछ भी समझ में नहीं आया तो हम यहाँ पे भी देख लेते हैं। तो यहाँ पे जो मैंने आपको बोला है वही यहाँ पे है। कुछ चीज़ें शायद अगर कवर नहीं हुई होगी तो यहाँ पे आपको पता चल जाएगी। तो ये 2 इयर्स जो है वो क्या काम करता है वो मैंने आपको बता दिया, ये बेसिक वर्किंग है। ओके, क्यूपोला अप टू 75 सेंटीमीटर, अगर 75 सेंटीमीटर डायमीटर है तो 3 to 4 2 इयर्स यूज़ होते हैं। और अगर उससे भी बड़ी है क्यूपोला फर्नेस तो यहाँ पे 8 से 10 और मोर नंबर में 2 इयर्स यूज़ होते हैं, ठीक है। 2 years provided at the height between 0.6 to 1 मीटर above the working bottom। जो मैंने आपको बताया कि ये बॉटम जो है वहाँ से ये जो 2 years है उसकी हाइट यहाँ पे बताई गई है कि 0.6 to 1 मीटर above है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे कुछ डायमेंशंस दिए गए हैं। 2 years having a dimensions of 50 into 150 mm और 100 into 300 mm एंड कुछ यहाँ पे ये जो आंकड़े हैं वो आपको याद रखने हैं कि क्यूपोला जो है वो जनरली 10:1 रेशियो में हम यूज़ करते हैं। तो उसमें जो एयर की सप्लाई होती है वो 800 to 950 मीटर क्यूब पर मेल्टिंग ऑफ 1 टन आयन। 1 टन आयन को मेल्ट करने के लिए 800 से 950 मीटर क्यूब एयर हम यूज़ करते हैं, ठीक है। ओके, उसके बाद जो है जो मैंने आपको बताया कि स्लैग जो है वो 250 mm बिलो द सेंटर ऑफ 2 इयर्स है और स्लैग जो है इट्स बीइंग लाइटर फ्लोट ओवर द मेटल एंड रिमूव थ्रू द स्लैग होल, ठीक है। तो ये सब मैंने आपको बता दिया है। अब जो है नेक्स्ट वो है क्यूपोला ऑपरेशन। अब ऑपरेशन के लिए क्या करना है फ्रेंड्स, सबसे पहला है प्रिपरेशन ऑफ क्यूपोला। अब प्रिपरेशन में क्या आता है, क्यूपोला का जो प्रिपरेशन है फेज है फर्स्ट वाला, उसमें क्या आता है। तो प्रिपरेशन में जो हमने पिछली बार जब क्यूपोला यूज़ किया था तो उसके अंदर कुछ स्लैग बचा है, कुछ डर्ट बची है, ठीक है। वो हमें क्या करना पड़ता है, निकालना पड़ता है। ओके, अगली बार पिछली बार जब यूज़ किया था तो उसमें जो अंदर रह गया है उसको हमें निकालना है। उसके अंदर जो फायर ब्रिक्स है, जो क्ले है, जो बिगड़ गई है, जो टूट गई है, ठीक है, उसको हम क्या करेंगे, रिपेयर करेंगे। बढ़िया एक अच्छी तरह से उसको रिपेयर करेंगे। उसके बाद यहाँ पे देखो ये सब मैंने जो आपको बताया वही यहाँ पे सब लिखा हुआ है। उसके बाद लेयर ऑफ 10 सेंटीमीटर थिक टैपर्ड सैंड स्लोपिंग टूवर्ड्स, मतलब जो बॉटम में जो सैंड रखी थी उसको फिर से हम रखेंगे, ठीक है। तो ये सब जो है वो प्रिपरेशन फेज में आता है फ्रेंड्स, ठीक है। सबसे पहले प्रिपरेशन ऑफ क्यूपोला। ओके, सेकंड जो है वो है लाइटनिंग द फायर। लाइटनिंग द फायर का मतलब क्या है कि सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, वुडन पीस वहाँ पे रखना पड़ेगा, ठीक है। वुडन पीस के ऊपर हम कॉक रखेंगे और वुडन पीस को फायर करेंगे, उसको जलाएंगे, ठीक है। कॉक इज प्लेस्ड ओवर द वुडन पीस एंड वुडन पीस आर इग्नाइटेड। ओके, एयर रिक्वायर्ड फॉर द कंबशन ऑफ कॉक एंटर फ्रॉम द 2 इयर्स। जो 2 इयर्स जो मैंने आपको बताया वहाँ से हम एयर को एंटर करेंगे और उसको मतलब हीट करेंगे और वो सुलगने लगेगा, ठीक है। व्हेन द इनिशियल कॉक इज बर्निंग वेल, मतलब कि जो ऊपर वाला जो कॉक है जो वुड के ऊपर है वो एक बार बर्न होना स्टार्ट हो जाएगा, उसके बाद हम उसको चार्ज करना शुरू करेंगे। अब चार्ज करना क्या है वो मैंने आपको बताया था, ठीक है। कॉक, मेटल, कॉक, उसके बाद मेटल, उसके बाद कॉक, जो लेयर होता है उसको हम चार्जिंग बोलते हैं, ठीक है। ओके, so after igniting the cork bed properly, cupola is charged from the charging door। अब चार्जिंग डोर कहाँ पे है वो भी मैंने आपको बताया था, ठीक है। तो बाय यूजिंग द ऑल्टरनेट लेयर, उसमें लेयर कौन कौन से हैं वो आप देखिए। एक तो है लाइमस्टोन, उसके बाद है आयरन एंड कॉक अप टू द लेवल ऑफ चार्जिंग डोर, ठीक है। चार्जिंग डोर तक हम 1 by 1 लेयर ऐड करते जाएंगे, मेटल, कॉक, लाइमस्टोन, मेटल, कॉक, इस तरह से। फ्लक्स इज अ सब्सटेंस विच ऐड इन फॉर्मिंग स्लैग टू रिमूव द इम्प्योरिटी। हम क्या करेंगे, उसमें फ्लक्स जो है वो ऐड करेंगे और उसका यूज़ क्या है, इट्स लोअर द मेल्टिंग पॉइंट ऑफ द स्लैग एंड इंक्रीज इट्स फ्लूइडिटी।
ओके, एंड ऑक्सीडेशन भी वो कम करता है, इट्स रिटार्ड द आयन ऑक्सीडेशन। एंड द रेशियो ऑफ मेटल टू फ्यूल वेट, मतलब कि 4 केजी या तो 4 टन मेटल है तो उसके सामने 1 केजी, ठीक है, फ्यूल यूज होगा, ठीक है। तो ये उसका रेशियो यहाँ पे दिया गया है 4:1 टू 12:1, ओके। Metal charge may consist 30% pig iron, 30% cast iron scrap, about 10% of steel scrap, 30% return of sprue gate and riser। मतलब कि जो पिछली बार जो हमने स्प्रू गेट राइजर जो बिगड़ा होगा वो भी उसमें डाल सकते हैं, फिर स्टील, पिग आयरन, ये सब उसमें डाल सकते हैं, ठीक है। चार्जिंग शुड बी कंप्लीटेड 45 मिनट्स टू 1 आवर, ओके। तो 45 मिनट से 1 आवर में ये चार्जिंग कंप्लीट हो जाता है। फ्रेंड्स, एक बात आपको बताना चाहूँगा कि ये जो है ये क्वेश्चन अलग से आता है, तो आपको ये क्वेश्चन सब में ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। क्यूपोला ऑपरेशन, ठीक है, क्यूपोला ऑपरेशन अगर आपको पूछा जाता है, ये अलग से पूछा गया है, आप देख सकते हो यहाँ पे। तो क्यूपोला ऑपरेशन अगर आपको पूछा गया है तो आपको ये लिखना है, अदरवाइज आप जस्ट क्यूपोला की फर्नेस की फिगर ड्रॉ करिए, उसको पूरा एक्सप्लेन करिए, दैट्स ओके, ठीक है। ओके, उसके बाद है चार्जिंग द क्यूपोला, जो कि हमने कंप्लीट कर दिया है। उसके बाद है मेल्टिंग। तो आफ्टर चार्ज इज ओवर इट इज केप्ट सच एज 20 to 15 मिनट्स सो दैट द चार्ज इज हीटेड अप टू द नेचुरल ड्राफ्ट विद द नेचुरल ड्राफ्ट। तो ये उसके बाद 20 से 50 मिनट के बाद वहाँ पे जो मोल्टन मेटल है वो आना स्टार्ट हो जाएगी। एंड ड्यूरिंग द सॉकिंग पीरियड ब्लोअर्स आर नॉट स्टार्टेड, मतलब कि इनिशियली ब्लोअर स्टार्ट नहीं करते, उसके बाद एट द एंड ऑफ सॉकिंग पीरियड ब्लास्ट इज टर्नेड ऑन, ब्लोअर स्टार्ट कर दिया जाता है। कोक बिकम फायरली हॉट टू मेल्ट द मेटल, ठीक है। तो इनिशियल लेवल पे हम क्या करते हैं, ब्लोअर को स्टार्ट नहीं करते, सिर्फ उसमें से एयर आती है 2 ईयर्स में से, बट आफ्टर सम टाइम वी स्टार्ट द ब्लोअर, ओके। उसके बाद मेटल मेल्ट होना स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। ड्यूरिंग दिस पीरियड टैप एंड स्लैग होल्स आर क्लोज्ड, ये टाइम पे वो क्लोज रहेगा विद द थिन मिक्सचर ऑफ मोल्डिंग सैंड बोल्ट, ओके। एंड मोल्टन आयन इज अलाउड टू कलेक्ट द 5 मिनट्स, मोल्टन आयन जो है वो हम क्या करेंगे 5 मिनट्स उसको कलेक्ट करेंगे। ये हो जाने के बाद स्लैगिंग एंड मेटल टैपिंग, ठीक है। आफ्टर इनफ मोल्टन मेटल हैज बीन कलेक्टेड द स्लैग होल इज ओपन एंड स्लैग इज रिमूव्ड। उसके बाद हम स्लैग होल को ओपन करेंगे और स्लैग रिमूव करेंगे। बोल्ट इंसर्टेड इन द टैप होल इज नॉक्ड आउट एंड मोल्टन मेटल इज टेकन आउट। ओके, तो ये बेसिकली ये उसकी प्रोसीजर है, ठीक है। ये छोटी छोटी बातें यहाँ पे रखी गई है, आप उसको अपने हिसाब से एलिब्रेट कर सकते हैं, ठीक है।